क्या दिक्कतें हो रही हैं वो मुझे बताओ। अब तो ये नॉर्मल यही है, एलर्जी हो जाए छींकें आती हैं। कटाई जब हाँ छींक कमाओ में बहुत गले में खराश सी पैदा हो जाए और मन खुद ने सह की आवाज़ आओ नहीं हुआ बिना के फंस रहे तेरे नल सांस क्या अच्छा। पहले आया ना सांस इतना घुट जाए तो क्या आँखों में पानी चल जाए तो नाक में कोई जानवर का मारी है अपना आप पानी चल जाए तो न्यू कर सांस लेती। अभी तो नहीं होता ऐसे? अच्छा, इस पर्टिकुलर चीज़ के लिए, सांस की परेशानी के लिए आपने कहाँ कहाँ दिखा लिया पहले नॉर्मल एलर्जी की मतलब हॉस्पिटल है गाँव में, एलर्जी होती तो 2 सुई लगाते तब 2 दिन की गोली देते थे। ये ट्रीटमेंट और ये ट्रीटमेंट क्या था उस ड्यूरेशन में? कभी आपने इंजेक्शन लगवाया? बिल्कुल भी नहीं। इन दवाइयों से किसी टाइप का कोई साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिला हो? पहले कभी जब आपने इंजेक्शन या किसी डॉक्टर को दिखाया हो तो तब इतना आराम मिला था पहले कभी? तो मैं तो कोई काम पहले तो मैं परहेज रखती कि गर्दन जाती अब भाई नहीं देवे करते हो? वो भी जाता ना तो सुबह काम करती जो दिन छिपतो जो ज़्यादा होती तो शाम का बस सुई लगवाया होती वो कर देती तो वो रात तो मेरे कुल पाट तो अच्छा, वो परहेज जो पहले आप करते थे वो परहेज अभी भी करते हो? बिल्कुल नहीं करते हो? उसके बाद भी आपको लग रहा है कि 90% आप ठीक हो? चलो, पहले तो यह पूछी था जो बोले परहेज करो जो दवाई गाल लो